हेलो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि दोस्तों अगर आपके फ़ोन का साउंड यहाँ पर बंद हो चुका है और आपके फ़ोन में बिल्कुल भी आवाज़ नहीं आ रही है, तो इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक करेंगे? तो इसके बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो दोस्तों चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर कभी-कभी जो है आपके फ़ोन पर आवाज़ नहीं आती है या तो फिर अचानक से आपके फ़ोन का आवाज़ यहाँ पर बंद हो जाता है। और अगर आप लोग ईयरफ़ोन, ईयरबड कोई भी चीज़ें यूज़ कर रहे हैं ब्लूटूथ से, तो भी आपके फ़ोन से आवाज़ नहीं आ रही है। तो इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक करेंगे, तो चलिए मैं आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बता दूँ, यहाँ पर मैं आपको 2 से 3 तरीके बताऊँगा, सभी तरीकों को आपको अपने फ़ोन में अप्लाई करना है, जिसके बाद आपका प्रॉब्लम ठीक हो जाएगा। तो दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको अपने फ़ोन को एक बार रिस्टार्ट कर लेनी है या तो फिर अपने फ़ोन को एक बार स्विच ऑफ करके ऑन कर लीजिए। तो ये सबसे पहले आपको करना है। ऐसा करने से दोस्तों प्रॉब्लम ठीक हो जाता है, तो आप लोग एक बार ट्राई करके ज़रूर देखिएगा। उसके बाद भी दोस्तों अगर आपके फ़ोन पर ये तरीका से जो है ठीक नहीं हो रहा है, तो अब आपको एक काम करना है, आपको जाना है अपने फ़ोन के सेटिंग्स में। यहाँ पर सेटिंग्स को ओपन कर लीजिए और उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे आना है और यहाँ पर दोस्तों आपको सिस्टम का ऑप्शन दिखेगा, तो सिस्टम पे क्लिक करिए और उसके बाद यहाँ पर आपको फिर से नीचे आना है और नीचे आने के बाद आप लोगों को रीसेट ऑप्शन दिखेगा, तो रीसेट ऑप्शन में आपको क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पर आपको रीसेट ब्लूटूथ एंड वाईफाई का जो ऑप्शन आ रहा है, वहाँ पर क्लिक करके आपको इसको रीसेट ब्लूटूथ एंड वाईफाई कर लेना है। क्योंकि दोस्तों अगर आप लोग अपने फ़ोन में ब्लूटूथ से ईयरबड, ईयरफ़ोन वगैरह यूज़ कर रहे हैं, तब भी आपको आवाज़ नहीं आ रही है, तो इस तरीके से आपको करना है और उसके बाद रिकनेक्ट कर लेना है, फिर आपको चेक करके देखना है। ठीक है, तो ये तो आपका जो ब्लूटूथ और ईयरफ़ोन का जो प्रॉब्लम है, वो इससे ठीक हो जाएगा। अब यहाँ पर दोस्तों आपको एक और सेटिंग करनी है, आपको जो सेटिंग का एप्लीकेशन दिख रहा है, आपको इस एप्लीकेशन को लॉन्ग प्रेस करना है। लॉन्ग प्रेस करने के बाद आप लोगों को यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको स्टोरेज एंड कैचे में जाना है और यहाँ से आपको क्लियर कैचे करना है। इससे क्या होगा दोस्तों, यहाँ पर जो सेटिंग है वो पूरा क्लियर कैचे हो जाएगा, पूरी सेटिंग्स यहाँ पर रीसेट हो जाएगी। अगर दोस्तों आपने कोई सेटिंग किया होगा जिससे ये प्रॉब्लम आ रहा था, तो इस तरीके से आप लोग सेटिंग को क्लियर कैचे करेंगे तो आपका प्रॉब्लम यहाँ पर ठीक हो जाएगा।